नमस्कार मी आरती महाराष्ट्र आपले स्वागत सामाजिक सांस्कृतिक शैक्षणिक व गुन्हेगार जगातील काही घडामोडी तर प्रथम पाहूया शहरातील डोंबिवलीतील एकजुटीसाठी बैठक डोंबिवली परिसरातील वाढत्या नागरिकांच्या वेगात स्थानिक भूमिपुत्रावर होणाऱ्या अन्याय विरोधात आज भूमिपुत्रांच्या एकजुटीसाठी एक बैठक आयोजित करण्यात आली होती गावचे गाव पण हरवून विकासाच्या नावाखाली शहरीकरणाची प्रक्रिया मोठ्या प्रमाणात सुरू झाली आहे धन दांडगे बिल्डर ये त्यांना आश्रय देणारे राजकीय नेते त्यांच्या भ्रष्टकारभाराचा फटका स्थानिक भूमिपुत्रांना वारंवार बसताना दिसतो आहे भूमिपुत्रांच्या जमिनी बळकावण्यासाठी गुंड प्रवृत्तीच्या परप्रांतीय बिल्डरांच्या अन्यायावविरोधात आता भूमिपुत्र एकत्र झाले असून शासनाने भूमिपुत्रांवर होणाऱ्या अन्यायाच्या संदर्भात त्वरित दखल घ्यावी अशी मागणी भूमिपुत्रांच्या बैठकीत करण्यात आली जर शासनाने योग्य ती कारवाई केली नाही तर भूमिपुत्र संपूर्ण एकजुटीने रस्त्यावर उतरून आंदोलन करेल कायद्याच्या चौकटीत राहून आंदोलनाचा इशारा देत भूमिपुत्रांच्या बैठकीत सर्वसंमतीने एकजुटीचा निर्धार व्यक्त केला या बैठकीत संतोष केणे काळू कोमास्कर गजानन पाटील मधुकर माळी राम म्हात्रे दयानंद म्हात्रे शशिकांत पाटील पद्माकर पाटील प्रेमनाथ पाटील ॲडव्होकेट शशिकांत पाटील आणि इतर अनेक पीडित भूमिपुत्र बैठकीसाठी हजर होते दिया गया है दिया। जो बहुत सा जो किसान है अलग अलग गांव के वहाँ जो अन्याय हुआ था और जब मुझे मालूम पड़ा और ये कमेटी ने बताया तो मैं उनको एक राय दिया कि भाई देसरी का जो आंदोलन चालू है वो तो मेरे आंखों के सामने हुआ है और उसको मैं पूरा जानता हूँ मुझे तो जानना चाहिए पहला कहा कहा तुम्हारे ऊपर अन्याय हुआ वो मतलब बिल्डर बांधा जो व्यवसायिक रहता है उसका तुम्हारा एग्रीमेंट हुआ है क्या उसमें क्या लिखा है तो तुम्हारे घर का मसला है क्या घर का मसला रहेगा तो हम कमेटी घर में बैठ के उसको सॉल्व किया जाए और जो न्याय प्रविष्ट रहेगा जो दीवानी न्यायालय में अगर मैटर चालू रहेगा तो हम उसका सम्मान करेंगे जो कोर्ट का निर्णय रहेगा वो अंतिम रहेगा और उसके लिए हम लोग आदर करेंगे उनका तो सामने वाले ने भी वो आदर रखना चाहिए अगर कोर्ट का निर्णय के लिए हम लोग रुक जाते अपेक्षा करते और बिल्डर अगर उनमें आदमी लाके हमारे किसान के ऊपर कुछ दबाव करते हैं या कुछ या अन्याय का जुलम करते हैं तो बख्शा नहीं जाएगा क्योंकि आखिर हमारे आदमी का संरक्षण करना वो हमारे समाज का अधिकार होता है वो हम फिर करेंगे उसके लिए हम पुलिस कमिश्नर जो है थाना के और कलेक्टर उनको निवेदन देने वाले है देने वाले है तो कई ऐसा देखने को आया कि उनके नजर से कोई है उनके बारे में शिकायत है हम आम आमदार को जाके मिलेंगे उसको भी विज्ञापन देंगे निवेदन देंगे और किसान को भी न्याय मिलना चाहिए और सामने वाले को भी न्याय मिले हम संविधानिक और शांत जोड़ने का प्रयास करेंगे जोड़ने के प्रयास में भी अगर दादागिरी होती है गुंडागर्दी होती है और दबाव पंत्र का वापर किया जाता है तो समाज बख्शा नहीं जाएगा तो समाज में जो निर्माण हो, हो, हो सकता है और के माध्यम से सब्जेक्ट होगा उसकी फिर सगळ लॉर्डर तर या होत्या शहरातील महत्वाच्या घडामोडी अशाच काही नवनवीन घडामोडी पाहण्यासाठी आमच्या चॅनलला लाईक शेअर सबस्क्राइब करा आणि बेलायकन दाबायला विसरू नका आमचे एकत्र येऊन आम्ही तुमच्या सोबत तर पुन्हा भेटूया याच ठिकाणी याच इतोपर्यंत धन्यवाद